एक दिन एक कुत्ता बहुत प्यासा था। चलते चलते वह थक गया और एक पेड़ के नीचे बैठ गया। पास के तालाब तक जाने की उसमें ताकत नहीं थी। यह देखकर एक कबूतर को दया आ गई। वह पास के नल से अपनी चोंच में पानी भरकर लाया और कुत्ते के मुंह में गिरा दिया। कई बार ऐसा करने से कुत्ते की प्यास बुझ गई। कुत्ते ने खुशी से कहा, धन्यवाद दोस्त। कबूतर बोला, मुसीबत में मदद करना ही सच्ची दोस्ती है। सीख, दया और मदद कभी छोटी नहीं होती।